पुलिस वाली अपने ड्यूटी पर थी। वहां पर बिल्लू चोर बाइक से जा रहा था। बिल्लू को ओवर स्पीड कारण रोकती है। बिल्लू नहीं रुकता है। आगे जाके बिल्लू बैंक में बंदूक लेकर बैंक को लूट लेता है और भागने लगता है, और पुलिस वाली बिल्लू को दौड़ाती है। आगे कांटे वाली सुई रोड पर लगा देती है। बिल्लू की गाड़ी खराब हो जाती है। बिल्लू को पुलिस वाली पकड़ लेती है, जेल में बंद करवा देती है। बड़े साहब की तरफ से पुलिस वाली को मेडल और गोल्ड कप दिया जाता है।